Subscribe and turn your notifications on. हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नेक्स्ट बर्ड्स। आज की वीडियो का टॉपिक है कि मैं आपको बताऊंगा कि मेरे पास काफ़ी कमेंट्स आए थे अगर मैं कोई तोते पालना चाहूँ तो किस तरीके के तोते पालूँ, अगर वो मैं पालूँ तो मुझे कितना फ़ायदा होगा, कितना नुकसान होगा, कौन से मैं तोते ऐसे पालूँ। तो आज की वीडियो में आपको मैं ये बताऊँगा कि किस तरह के आपको तोते पालना चाहिए। तो वीडियो एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इधर सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि आप देख सकते हैं मेरे पास जो है ऑस्ट्रेलियन भी है, एग्जीबिशन भी है, रेड आई भी है, लव बर्ड्स भी हैं, कॉकटेल भी हैं और रेड आई करस्टेड वगैरह है और एग्जीबिशन के स्पिरिट वगैरह सारे तोते हैं। तो इवर्स मैंने ये देखा है कि काफ़ी टाइम पहले जो है फ़िशर के रेट जो थे काफ़ी हाई थे, मतलब 4-5-6 हज़ार रुपये तक का फ़िशर का पेयर मिलता था। तो काफ़ी लोग ने जो है पूरे जो सेटअप बनाए हुए थे वो बनाए हुए थे पूरे फ़िशर के। तो एक ही दम से जब फ़िशर के रेट गिरे तो ये है कि सबके सेटअप जो है पूरे तबाह हो गए, क्योंकि फ़िशर जो है 800-600 रुपये पर पेयर पर आ गया था और काफ़ी लोगों ने जो है काफ़ी महंगे सेटअप लिए हुए थे, मतलब पूरे सेटअप जो है महंगे बनाए हुए थे। मैं आपको बता रहा था कि काफ़ी महंगे सेटअप बनाए हुए थे। ऐसे एक मेरा दोस्त है, वो मेरे मतलब वो भी तोते पालते हैं, उसने जो है पूरा सेटअप फ़िशर का बनाया हुआ था काफ़ी टाइम पहले। अभी भी उसका सेटअप है, लेकिन अब जो है उसका काफ़ी नुकसान हो गया है, क्योंकि उसने बहुत पहले लिए थे तकरीबन 4-5 हज़ार रुपये का एक पेयर फ़िशर का। तो अब जब उसके रेट गिरे उसके कोई तोते नहीं बिक रहे, मतलब बिक तो रहे तोते लेकिन इतने कम रेट में उसका दिल भी नहीं चाह रहा बेचने का, क्योंकि काफ़ी रेट जो है गिर गया और उसका पूरा सेटअप जो है तबाह हो गया। तो मैं आपको यही बताऊंगा कि आप जो है एक ही चीज़ नहीं पालें, मतलब ये है कि अगर आप ऑस्ट्रेलियन पे कर रहे हैं तो ऑस्ट्रेलियन ही नहीं पालें, और भी चीज़ें पालें। जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि मेरे पास हर तरह की वैरायटी है, कॉकटेल भी पड़ा हुआ है, लव बर्ड्स भी पड़ा हुआ है, एग्जीबिशन भी पड़ा हुआ है, रेड आई भी पड़ा हुआ है, हर चीज़ पड़ी हुई है। लव बर्ड्स में भी है मेरे पास जो है अलग अलग वैरायटी है, एक ही वैरायटियाँ नहीं है, आपके सामने है, क्योंकि ब्लैक मास्किट है, ब्लू पसनाटा है और फ़िशर भी मेरे पास है, और जो है वो है पिस्टन का पेयर भी है, ब्लैक मूव भी पड़े हुए हैं, लॉटिनो पसनाटा भी पड़े हुए हैं। तो ये है कि मैंने ये सोचा कि अगर मैं एक ही चीज़ पालूंगा, अगर उसके खुदा ने खासा रेट बिल्कुल ही गिर जाए तो मेरा जो सेटअप है पूरा ख़त्म हो जाएगा। तो जब भी मैंने हर चीज़ रखी हुई है, अलग अलग चीज़ें मतलब मैंने रखी हुई है, कोई मैंने एक चीज़ पे जो है जोर नहीं दिया। और माशाल्लाह से मेरे पास ये है कि सबकी ब्रीड मेरे पास आई है, आपके सामने है। ऑस्ट्रेलियन तो ब्रीड करते ही रहते हैं, लव बर्ड्स की ब्रीड भी मेरे पास आई है, कॉकटेल ने भी बच्चे दिए हुए माशाल्लाह से। इंशाल्लाह वो भी आपको मैं वीडियो बना के 1-2 दिन में शेयर करूँगा आपके साथ, उसके बच्चे जो है कितने बड़े हो गए और कितने बच्चे उसने निकाले हैं। व्यूअर्स आपके सामने मेरे पास जितने भी मैंने पाले हैं सब ने माशाल्लाह से ब्रीड करी है, ये नहीं कि कोई ब्रीड नहीं कर रहा, कोई कर रहा है, आपके सामने है। मैंने आपके साथ शेयर भी करता रहता हूँ कौन सा बर्ड ब्रीड कर रहा है कौन सा नहीं कर रहा। माशाल्लाह से मेरे पास जो पेयर है सब ने ब्रीड करी हुई है, और क्रिस्टेड का जो है कि बच्चा है माशाल्लाह से बाहर आ चुका है। ऐसा ही एक सीन जो हुआ था फिंचेस के साथ, मतलब काफ़ी लोगों का सेटअप जो फिंचेस पूरी उन्होंने भरी हुई थी, कॉलोनियाँ बनाई हुई फिंचेस के, और कुछ भी नहीं रखा हुआ, सिर्फ फिंचेस ही पाल रहे थे। फिर आपके सामने फिंचेस पहले 8-9 हज़ार रुपये का पेयर मिलता था, आपको पता होगा, अगर आपने देखा होगा तो तकरीबन आज से 3-4 साल 5 साल पहले जो है फिंचेस जी थी 8-9 हज़ार रुपये तक का पेयर हुआ करता था। अब जो है तकरीबन 1-2 साल पहले मैंने जब देखा था तो 50-50 रुपये का फिंचेस का पेयर मिल रहा था गाइस, 50-50 रुपये का फिंचेस का पेयर, 50-100 रुपये का। अब ये कि फिंचेस के थोड़े रेट अच्छे हो गए, 800 रुपये 1000 रुपये तक का आ गया, लेकिन ये नहीं कि अगर फिंचेस के रेट अच्छे हो गए तो आप फिंचेस ही पालें, क्योंकि गाइस ये नहीं कि आपको क्या पता है कि फिंचेस के रेट कब जाके गिर जाए, क्योंकि कुछ नहीं पता होता बर्ड्स के अंदर। क्योंकि देख सकते हैं ब्लैक मूव पेपर पड़े हुए हैं, इनके पहले रेट पत्नी 6-7 हज़ार रुपये, जब ये 3-3 हज़ार रुपये 2.5 हज़ार रुपये में आ गए हैं, 3.5 हज़ार रुपये तक का मेरा इनका पेयर है ब्लैक मूव का। तो व्यूअर्स ये है कि कभी भी रेट गिर जाते हैं। आपके सामने फैलो है, फैलो पहले कितने का मिलते थे, 4-4 हज़ार रुपये का पेयर मिलता था फैलो का, अब ये है कि 1000 रुपये पर पेयर आ गया फैलो का। तो व्यूअर्स ये है कि हर चीज़ आप पालें, एक ही चीज़ पे अगर आप जोर देंगे तो आपको जो है नुकसान होने का ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि आप 1-2 पिंजरे ले लें, उसके अंदर अलग अलग चीज़ें रखें, अलग अलग वैरायटियाँ रखें और अलग अलग ब्रीड भी आएगी आपके पास। और ये कि अगर ऐसी चीज़ रखेंगे तो आपको जो प्रॉफिट भी ज़्यादा होगा। क्या पता कभी किसी के रेट जो कम है वो ज़्यादा भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि रेट कम ही होंगे, ज़्यादा भी हो सकते हैं। अभी ये कि कॉकटेल का रेट माशाल्लाह से एक ही रहता है, मतलब कॉकटेल का रेट इतना जो है नहीं गिरता।
क्योंकि कॉकटेल जो है इसका रेट जो है काफ़ी इतना नहीं गिरा, जाल वाले भी जो 2500 रुपये तक का ले लेते हैं कॉकटेल। और मैं आपको एक बात बताता चलूँ, ये वीडियो से मुतालिक तो नहीं है लेकिन आपको मैं बता देता हूँ, इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए हर चीज़ की। ये देख सकते हैं ये फिशरी का मेल है, इसका पेयर जो है मैंने ब्लैक मूव के साथ लगाया हुआ था। उसकी मादी ने जो है अंडे दिए हुए थे, वो ब्लैक मूव का पेयर और फिशरी का पेयर मैंने इधर रखा हुआ था। आपको अगर देखी होगी पहली वीडियो तो इधर रखा हुआ था मैंने पेयर। उसने जो है उस फर्स्ट ब्रीड में तो अंडे फर्टाइल थे लेकिन अंडों में से बच्चे नहीं निकाले, उसकी फर्स्ट ब्रीड ही शायद उसने ख़राब कर दिए। तो सेकंड ब्रीड का उसने पहला ही अंडा दिया था, उसके बाद जो है वो फीमेल मर गई, ब्लैक मूव की जो फीमेल थी। तो और ये जो मेल है ये मैंने एक ही मतलब एक पिंजरे में एक ही था, तो मैंने इनको जो है ब्लैक मूव के साथ रख दिया, ये दिख रहे होंगे आपको। तो इन्होंने जो है काफ़ी मारा इस नर को, आप देख सकते हैं बेचारा बिल्कुल ही सुन्न हो गया, पूरे सर के पीछे से गंजा हो गया, इसके जो है काफ़ी खून वगैरह भी निकल रहा था, आपको दिख गया होगा। ये काफ़ी सुस्त हो गया थोड़ा। तो अब ये कि मैंने इनको इसके साथ रख दिया क्योंकि ये जो है ये मारते वारते नहीं है, शरीफ है ये, तो मैंने इनको इसके साथ रख दिया। अभी थोड़ा सेट हो जाएगा, आज ही मारा है इन्होंने, आज या कल में ही मारा है। मैंने सुबह जब दाना डालने आया तो देखा बिल्कुल सुस्त हुआ था, तो मैंने पिंजरे से निकाल के इसको जो है इधर डाल दिया। और ये पेयर जो है मैं ऊपर लेकर आ गया, इसकी मोल्डिंग जो है काफ़ी हद तक जो है ख़त्म हो गई इस मेल की। आप देख सकते हैं इसका हेड आपको दिख रहा होगा ब्लैक ब्लैक, बाद थोड़े से पर रह गए हैं इसके, वो भी आ जाएंगे इंशाल्लाह, और ये भी बहुत जल्द ब्रीड कर देगा। तो बस मैं उम्मीद है कि आपको वीडियो अगर अच्छी लगी हो, पसंद आई होगी, क्योंकि ये आपको मैंने काफ़ी अच्छी बात बता दी। क्योंकि ऐसा नहीं कि अगर आप एक ही चीज़ पे अपना काम कर रहे हैं, एक ही बर्ड्स पाल रहे हैं, तो आपको नुकसान होने का काफ़ी चांसेस है। जैसे कि आपको मैंने बताया कि काफ़ी लोगों के जो है बड़े बड़े सेटअप जो है तबाह हो चुके हैं, क्योंकि सिर्फ उन्होंने फिशरी रखे हुए थे, सिर्फ उन्होंने जो है फिंचेस ही पाली हुई थी। क्योंकि उनके जब रेट इतने गिर गए, उनका जो है पूरा सेटअप ख़त्म हो गया, उन्होंने इतने महंगे महंगे पेयर लिए हुए थे, उसके बाद जो है महंगे महंगे पेयर लिए हुए थे, अब जो 800-800 रुपये के आ गया, वो क्या करेगा बंदा। अगर जितने भी बेचेगा उसको उतना प्रॉफिट तो नहीं होगा, क्योंकि उसने इतने महंगे जो है काफ़ी टाइम से लिए हुए हैं। तो एक बार ये देख सकते हैं, आपको मैं हर चीज़ से आगाह कर देता हूँ। देख सकते हैं इसका भी पेयर मास्टर लेते पेयर बन गए, एक आध दिन में जो ये अंडा दे देगी, क्योंकि इसने जो है कर लिए, इंशाल्लाह एक आध दिन में अंडे दे देगी। और अगर उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फ़ी अमान अल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़, इंशाल्लाह फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।